साले अबे कहाँ ये तो सौरभ की तरह खा रहा है। अरे हम भी तो फैमिली देखिए नहीं हम आप नहीं रखने चले आप मिला पहले था अमित जी ने को मैं तो अब भी बोल रहा हूँ सर एक व्यवस्था थोड़ी फायदा रहेगा क्योंकि हमारे भी कई बार जल्दी बैठो। लखदार होटल है, बैठ गए? लखदार होटल के सामने देखना है जगदम्बा होटल का बोर्ड भी बाबा पार्किंग जगदम्बा होटल यहाँ के मेरे को कॉल सारा सामान बना के दीजिए। हाँ हाँ सॉस हेडा हेडा कपड़ा निकाल के बाबा को दिखा के अपने घर पे ले जाओ, घर पे लगा दो ना, ठंडा तो यहीं रखना पड़ेगा। कितना ले लिया क्या? बाबा का देखो मत बच्चे कह रहे दोस्तों मुझे देखो मत। थैंक यू। विशेषता में ध्यान रखें, जीव कथनों से सावधान रहे, सतर्क रहे। अपने जूते चप्पल यथास्थान भी खोल करके लाइन में कतार में कोई भी शहर से जूते चप्पल पहन करके नहीं है। उधर नानी है मैं
अमन भाई बोलो चलो चलो तुम मुंह का पेड़ ही ना देखा तू मीठा टेक दिया कर जो ना देख फिर जा आराम कर ले यार शरीर में मैं तो लेना का भीतर भीतर थोड़ा तुम तेरा निजी नहीं है वो 7 दिन को मिल गया बैग किसके पास है? आप वहाँ खड़े उसके 500 के पास